Hello learners, so today we are going to learn a new lesson from Standard 9th Geography textbook. So before we move forward, if you find my video worthy, you find it it is useful for you students, so don't forget to like, subscribe and share my channel. And if you want to say anything, just write it in the comment box according to which I'll follow the things which you want me to improve in. Okay, now moving to the chapter. So we will learn chapter number 11, that is transport and communication. Now transport and communication, you must be knowing because you had heard these words in your previous standards, you had learned about it in the previous standards also. So just let's see what this chapter is going to teach us. So here we go with our first 11th chapter, transport and communication. I'll directly go to the explanation part. Now in this part, what is there, let's learn. You must have realized that while traveling or transporting goods, we have to consider many things. If there are many ways that and means of transport available, then we can think about those alternatives. There are roadways, railways, waterways, airways and pipelines by which transportation can be done. Okay? So what this passage says, want to say is ki, while traveling, you must have realized many things. Just you want to transport any goods or yourself want to go anywhere, you think about the alternatives you are having, whether you can go through the roadways, whether you can take railway or waterways or airways also. For transporting goods, it's better to send oil or something through pipelines. So you have to think many alternatives, you have to think on many points, then you come to a conclusion ki haan, I will take this transportation to send my goods or to go anywhere. Okay, now here it's given following factors should be kept in mind while selecting the routes and the means of transport. So here are some factors which you have to keep in your mind while you select your route or your means of transportation. You can't go anywhere like that, only roaming this and that, okay? You have to think properly where you have to go, what your efficiency is and whatever we'll see in this chart. Okay, now this chart shows us many things. Now how many things are there? I think 9 things. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, so 9 factors are mentioned in this chart. So let's see one by one factors. Now first is your physiography. So physiography, what do you mean by physiography? Okay, physiography is nothing but the landforms. Okay, somewhere it's plain, somewhere it's hilly, then somewhere you'll find ghats, you know, konkan areas and many more. So all the plains, all the apna region is not same. Everywhere you can find the roads are bumpy, somewhere you find them flat flat roads. So you have to think on the physiography. If you go on hill areas, you won't find any railway over there because it's hilly, and constructing hill or constructing railway there is not possible. Okay, तो कहीं भी आप जा रहे हो तो उसकी फिजियोग्राफी आपको ध्यान देनी पड़ती है कि वहाँ की फिजियोग्राफी कैसी है, वो एरिया कैसा है, देन वहाँ पे कौन सी मोड हमें मिलेगी. देन कम्स योर रूट्स एंड मीन्स. अब फिजियोग्राफी जैसे है, अभी मैंने कहा प्लेन एरिया है, तो प्लेन एरिया में आपको ऑटो रिक्शा भी मिल जाएगा, बस भी मिल जाएगा, ठीक है, रोडवेज तो आपको ऑलमोस्ट मिल ही जाएंगे, देन आपका रेलवेज भी मिल जाएगा प्लेन एरिया में. लेकिन अगर वही चीज़ आप हिल्स पे जाके करोगे तो वहाँ पे आपको रेलवेज तो बहुत रेयरली मिलेगा बिकॉज हिली एरिया पे रेलवेज कंस्ट्रक्ट करना इज नॉट मच पॉसिबल. ठीक है, तो रूट्स और मीन्स भी आपको ध्यान में रखनी होगी कि आप कहीं पे जा रहे हो तो आप कौन सी रूट और कौन सी मीन्स वहाँ पे लेनी है या मिलनी है. देन कम्स योर मार्केट. मार्केट, अब आपने देखी होंगी मार्केट एरिया जो रहती है वो एरिया में ट्रांसपोर्टेशन बहुत अच्छा होता है. क्यों? बिकॉज इट्स अ मार्केट एरिया, हमें एक दूसरे को गुड्स पहुंचाने होते हैं. अगर आप कंज्यूमर हो, कहीं से गुड्स आ रहे हैं, समझो अभी हम कश्मीर में एप्पल उगते हैं, ठीक है, वो डायरेक्टली हमें वहां से थ्रो तो नहीं कर सकते ना, तो हम कैच करेंगे या वी गेट, हम लोग क्रिकेट तो नहीं खेल रहे कि वो एप्पल थ्रो करेंगे एंड विल कैच इट. सो वॉट दे विल डू, दे विल ट्रांसपोर्ट द गुड्स थ्रू ट्रांसपोर्टेशन. ओके, तो वो ट्रांसपोर्ट करेंगे तो वो आने में टाइम लगेगा, और अगर मार्केट एरिया है देन दे हैव टू थिंक ऑन द ट्रांसपोर्टेशन की जल्दी से जल्दी हो जाए. ठीक है, तो अगर मार्केट एरिया है तो ट्रांसपोर्टेशन वहां पे आपको बहुत अच्छी मिलेगी. देन कम्स योर क्लाइमेट. क्लाइमेट का ध्यान रखना भी बहुत जरूरी होता है. कहीं कहीं क्लाइमेट इतना खराब होता है कि वहां पे कोई मीन्स कोई ट्रांसपोर्ट नहीं चलता है.
तो ट्रांसपोर्ट जब आप कभी कभी भी ट्रैवल करते हो तो देखो क्लाइमेट देख के ही आप जाते हो। कई इलाकों में कई बार एयरप्लेन्स नहीं जाते बिकॉज वहाँ क्लाइमेट अच्छा नहीं होता है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना होगा ट्रांसपोर्टेशन के टाइम। देन कम्स योर प्रोडक्ट। अब प्रोडक्ट्स क्या होते हैं, जब आप कोई प्रोडक्ट आपने मैन्युफैक्चर किया, जब आप उसे अपने सेलर तक नहीं पहुंचा सकते तो फिर क्या फायदा। तो मतलब प्रोडक्ट्स को भी ध्यान में रखते हुए आपको ट्रांसपोर्टेशन चूज करना होता है। जैसे अभी समझो पेरिशेबल गुड्स ले लो, फिश, मिल्क, वेजीज, ये सब अगर आपने अच्छे से मतलब टाइम लिमिट में नहीं पहुंचाया देन योर प्रोडक्ट्स विल गेट रुइन या डिस्ट्रॉयड या खराब हो जाएंगे ना, ये स्टेल हो जाएंगे, बासी हो जाएंगे, दूध पूरे वो हो जाएंगे, फट जाएंगे। तो इसीलिए आपको प्रोडक्ट्स को ध्यान में रखते हुए मोड चूज करना होगा, ताकि आपका जैसा प्रोडक्ट है आप वैसा मोड सिलेक्ट करोगे तो आपकी चीजें सही टाइम पे अच्छे से पहुंच जाएंगी। देन कम्स योर टाइम। ऑब्वियसली अ प्रोडक्ट है जैसे मैंने कहा टाइम, तो टाइम ध्यान में रखना बहुत जरूरी होता है। अभी आपके पास टाइम नहीं है और आप कोई मिल्क है अगर ज्यादा देर तक आपने रख दिया या उसे पहुंचा नहीं पाए तो डेफिनेटली वो खराब होनी ही होनी है। तो आपको टाइम का भी ध्यान रखना होगा कि यहाँ से यहाँ जाना है तो मुझे कितने टाइम का मोड, कौन सा मोड लेना होगा। देन कम्स द कॉस्ट। अगर आप कहीं ट्रैवल कर रहे हो, अगर ट्रैवल कर रहे हो लेकिन आपके पास पैसे नहीं है तो ऑब्वियसली आप एयरप्लेन तो चूज नहीं करोगे ना, आप लोकल अपना रोडवेज में बस, ट्रेन। ट्रेन सबसे चीप, यू नो, सबसे चीप मोड है ट्रैवलिंग का, सबसे चीप मोड ट्रेन आपको मिलेगा। उससे ट्रेन मतलब उससे भी चीप मोड अगर आप देखोगे तो वाटरवेज है, लेकिन हर जगह वाटरवेज पॉसिबल नहीं है ना। वाटरवेज सिर्फ गुड्स के लिए ज्यादा कंफर्टेबल है। सो आप ट्रेन और रोडवे, ये दोनों चीज आप सिलेक्ट करोगे। आपके कॉस्ट के हिसाब से तो आप ट्रेन ही लोगे अगर आपके पास पैसे कम है, तो यू हैव टू कंसीडर कॉस्ट ऑल्सो कि कितना पैसा लग रहा है। जहाँ पे आपको सस्ते में काम हो रहा है वहाँ महंगी चीजों में क्यों जाना। देन कम्स योर ड्यूरेशन। अभी आपको ये भी ध्यान रखना है कि आपको कितने टाइम में किसी जगह पे जाना है। समझो कहीं इमरजेंसी आ गई तो आप रोड से नहीं जा सकते हो, रोड से जाने में आपको 3 दिन लगेंगे, बट आप को इमरजेंसी आपको यू हैव टू रीच देयर इन 4 to 5 hours, तो यू विल टेक दी एयरवेज। ठीक है, तो ये ड्यूरेशन हो गया। देन कम्स द डिस्टेंस। डिस्टेंस का ध्यान रखना बहुत जरूरी है, यहाँ से यहाँ जाने में कितना टाइम लगता है या कौन सा मोड से हमें कम टाइम लगेगा। तो वो डिस्टेंस एंड टाइम वो एक रिलेटेड कंसेप्ट है, यू मस्ट हैव स्टडीड दिस इन योर साइंस टेक्स्ट बुक। ओके, नाउ सो ये फैक्टर्स आपको याद रखने हैं। देन जियोग्राफी, रूट्स एंड मीन्स, मार्केट, क्लाइमेट, प्रोडक्ट, टाइम, कॉस्ट, ड्यूरेशन एंड डिस्टेंस, ये सारी चीजें ध्यान रखते हुए आपको कोई भी ट्रांसपोर्टेशन चूज करने में इजी होगा। ओके, नेक्स्ट, मूविंग फॉरवर्ड। इफ वी कंसीडर द अबाउ मेंशन फैक्टर्स देन आर टाइम एंड मनी इज सेव ड्यूरिंग दी जर्नी और ट्रांसपोर्ट। ठीक है, सो एज आई टोल्ड यू, जब आप ये सारी फैक्टर्स को कंसिडर करोगे तो आपका टाइम भी बचेगा और साथ ही साथ आपके पैसे भी बचेंगे। नाउ ट्रैवलिंग बिकम्स कम्फर्टेबल, इससे ट्रैवलिंग भी कम्फर्टेबल हो जाएगी। ट्रांसपोर्ट इज डन विदाउट एनी डैमेज टू द गुड्स। आप कोई गुड्स पहुंचा रहे हो तो आपने अच्छे से उसका मोड सिलेक्ट किया कि हाँ मुझे ये गुड्स है, पेरिशेबल गुड्स है। अगर मैंने पेरिशेबल गुड्स को समझो ट्रक में भेजनी चाहे, ठीक है, और वो ट्रक 2 दिन तक वहां पहुंचाएगी तो वो सारी पेरिशेबल गुड्स जो होंगी वो खराब हो जाएंगी, तो उससे कोई मतलब नहीं। तो आपको मोड ऐसा सिलेक्ट करना है जिससे आपके गुड्स डैमेज ना हो। द सेलिंग प्राइस टू बी पेड बाय द कस्टमर इज नॉट डिसाइडेड बाय द कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन ओनली, इट इज डिसाइडेड बाय द ट्रांसपोर्ट कॉस्ट एंड द प्रोडक्शन कॉस्ट। तो जो आपको प्रोडक्ट मिलते हैं, अभी आप कश्मीर से एप्पल आता है आप तक मिलता है, आप तक पहुंचता है, तो सिर्फ उस एप्पल का कॉस्ट उस पर नहीं लगाते हैं, उस एप्पल के कॉस्ट के साथ साथ जो प्रोडक्शन कॉस्ट होता है उसके साथ साथ उस पर आपका ट्रांसपोर्ट कॉस्ट भी जोड़ के लगाया जाता है। ठीक है, तो आप एक ही कॉस्ट नहीं पे करते, आप प्रोडक्ट का भी कॉस्ट पे करते हो प्लस जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है ना आप वो भी पे करते हो, इतना आप ध्यान में रखो। देन द ट्रांसपोर्ट ऑफ फ्रेट शुड बी डन रैपिडली एंड सेफली। गुड्स की जो ट्रांसपोर्टेशन है ना, फ्रेट यानी गुड्स, उसकी जो ट्रांसपोर्टेशन है वो रैपिडली यानी तेजी से और सेफली होनी चाहिए। द प्राइस ऑफ द गुड कैन बी केप्ट लो इफ द ट्रांसपोर्टेशन इज अफोर्डेबल। अगर कोई भी गुड है वो आप तक पहुंच रही है, अगर ट्रांसपोर्टेशन में आपका ज्यादा खर्चा नहीं होगा तो डेफिनेटली आपको गुड जो है वो सस्ते में मिलेंगी। लेकिन अगर ट्रांसपोर्टेशन में ही ज्यादा खर्चा हो रहा है एज कम्पेयर टू प्रोडक्शन,
तो वो वाला कॉस्ट भी तो आप ही पे कर रहे हो ना, वो भी आपको ध्यान में रखना है। तो वो गुड्स आपके लिए महंगी हो जाएंगी, भले उसका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम हो, लेकिन उस ट्रांसपोर्ट की वजह से उसका जो कॉस्ट होगा गुड्स का वो बढ़ जाएगा और आपको ऐसा लगेगा चीजें महंगी हो गई है। तो आप समझो इसका रिलेटिविटी समझो इसमें क्या है। ओके, सो ट्रांसपोर्टेशन इज अ बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर। डेवलपमेंट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन इंफ्रास्ट्रक्चर इज एन इंडिकेटर ऑफ द डेवलपमेंट ऑफ द कंट्री और दैट रीजन। द रिफॉर्म इन ट्रांसपोर्ट सेक्टर एनहांस द डायनेमिसिटी ऑफ फ्रेट एंड पैसेंजर्स इन अ रीजन, ऑल्सो इंडस्ट्रीज एंड मार्केट्स डेवलप। तो ट्रांसपोर्टेशन क्या है, एक बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर है, इंफ्रास्ट्रक्चर जो आपकी नेशन को डेवलप करने में मदद करता है, ठीक है, आपके नेशन के डेवलपमेंट में। वो इंडिकेटर है जो बताता है कि आपकी कंट्री कितनी डेवलप्ड है या वो रीजन कितना डेवलप्ड है जहाँ पे अच्छी ट्रांसपोर्टेशन होती है। तो ये रिफॉर्म्स यानी ये जो चेंज है सेक्टर ट्रांसपोर्ट सेक्टर में, इससे क्या होता है, इससे फ्रेट ऑफ पैसेंजर्स उस रीजन में, उसमें डायनेमिसिटी आती है। अब डायनेमिसिटी यानी चेंज, ठीक है, तो कोई भी चीज एक एक समय तक नहीं रहती ना, वो आगे चलते चलते इवॉल्व होती है। यू नो दैट इवोल्यूशन वाला कंसेप्ट आपने अगर पढ़ा होगा आपने, तो हर चीज आगे चल के इवॉल्व होती है। आज का जनरेशन काउंट कर लो, आज हम स्कूल नहीं जा रहे हैं बट हम क्या कर रहे हैं, घर पे रहकर स्टडी कर रहे हैं ना, तो एक इवोल्यूशन हुआ, चेंज आया। तो ये डायनेमिसिटी है, हर सिचुएशन सेम नहीं होती है। तो ये एक रीजन की डायनेमिसिटी, मतलब रीजन का चेंजनेस ट्रांसफॉर्म होने होते रहते हैं। अगर ट्रांसपोर्टेशन अच्छी हो गई तो वो रीजन वेल डेवलप हो जाएगा। ओके, सो और इससे मार्केट और इंडस्ट्री तो डेवलप होंगी ही होंगी, इतना तो आपको क्लियर हो गया होगा। चलो नाउ नेक्स्ट पेज, दैट इज 83। इकोनॉमिक ग्रोथ गेट्स अ बूस्ट। अपना जो इकोनॉमिक ग्रोथ है, अपनी कंट्री का जो ग्रोथ है, उससे क्या होगा, उसे बूस्ट मिलेगा। बूस्ट यानी वो और फास्ट हो जाएगी। पर कैपिटा इनकम दैट इज पीसीआई एंड ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट दैट इज जीडीपी इंक्रीज टू। नाउ व्हाट इज पर कैपिटा इनकम एंड व्हाट इज ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, तो इसके लिए आई हैव टेकन अ शॉर्ट फॉर यू। पर कैपिटा इनकम जो होती है ना, वो पर पर्सन मतलब अपने कंट्री में जितने भी पॉपुलेशन है और जितना भी उनका इनकम है, दे आर डिवाइडेड इनटू इक्वली, ठीक है। तो पर कैपिटा इनकम और एवरेज इनकम, इट इज ऑल्सो नोन एज, मेजर्स द एवरेज इनकम अर्नड पर पर्सन इन अ गिवन एरिया, ठीक है। एक एरिया या सिटी, रीजन, कंट्री काउंट कर लो आप किसी चीज को भी, वो एरिया का पहले पूरा कैपिटल निकालते हैं। समझो वो एक एरिया है, उसका पूरा कैपिटल है 7200, हमारा मुंबई पकड़ लो, चलो स्टेट सॉरी सिटी मुंबई का 7200 अगर इनकम है पूरा रीजन का, अपने मुंबई पूरा सिटी का, तो उसमें रहने वाले लोग हैं 4% यहाँ पे दिया है, बट आप सोचो ऐसा 4% है तो वो चारों के हिस्से डिवाइड करेंगे तो जब हमें मिलेगा, एक पर्सन कितना कमा सकता है, 1800, ठीक है। तो ऐसे निकाला जाता है पर कैपिटा इनकम, ये होता है पर कैपिटा, मतलब एक इंसान कितना कमा रहा है। वो कब निकलेगा, जब आप पूरे एरिया का अर्न मनी डिवाइड करोगे उस एरिया के पॉपुलेशन से। देन जीडीपी, जीडीपी क्या है, द मार्केट वैल्यू ऑफ ऑल फाइनल गुड्स एंड सर्विस प्रोड्यूस इन द नेशन ड्यूरिंग अ पीरियड ऑफ टाइम, यूजुअली अ ईयर। तो ये जो है ना, ये वैल्यू होता है, वैल्यू यानी प्राइस होती है। वो वैल्यू क्या होती है, जो फाइनल गुड्स और सर्विस होती है जो हमारा नेशन प्रोड्यूस करता है, वो फाइनल गुड्स और नेशन का मार्केट वैल्यू होता है, जो एक पीरियड में मतलब एक साल में या हाफ क्वार्टरली ईयर में जो बन के निकलता है, वो होता है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट पॉइंट, सो बाय रीडिंग अ मैप वी कैन इजीली सी द पैटर्न्स ऑफ ट्रांसपोर्ट रूट, वी कैन सी द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ ट्रांसपोर्ट रूट इन द फॉर्म्स ऑफ डेंस नेटवर्क एट सम प्लेसेस एंड स्पार्स नेटवर्क एट अदर। इन सम प्लेसेस देयर आर नो नेटवर्क रूट्स एट ऑल, फॉर व्हाट रीजन डज अ रीजन बिकम डिवॉइड ऑफ एनी ट्रांसपोर्ट रूट। तो अगर आप हम मैप की बात करते हैं, जब आप मैप देखते हैं ना, तो वो मैप पे ना आप जब ट्रांसपोर्ट रूट्स का जो पैटर्न देखोगे ना, वो कहीं पर भी सेम नहीं होगा। हर जगह का जो डिस्ट्रीब्यूशन होगा रूट्स का, ट्रांसपोर्ट रूट्स का, वो अलग होगा। कहीं पर आपको ट्रेन मिलेगी, कहीं पर रोडवेज मिलेंगे, कहीं पर आपको कोई मोड नहीं मिलेगा। तो ये सब क्यों होता है, व्हाट इज द रीजन बिहाइंड ऑल दिस, ठीक है। तो ये सब चीजें हमें पढ़ना है इसमें। सो क्वेश्चन इज, फॉर व्हाट रीजन डज अ रीजन बिकम डिवॉइड एट एनी ट्रांसपोर्ट रीजन, ऐसा कौन सा रीजन है, ऐसा कौन सा रीजन है जिसकी वजह से कोई रीजन में ट्रांसपोर्ट रूट होते ही नहीं है। सेकेंड क्वेश्चन इज,
व्हाई डज अ डेंस नेटवर्क डेवलप इन सम रीजन, कहीं कहीं पर एकदम डेंस नेटवर्क क्यों होता है ना, दीज क्वेश्चन कैन अराइज इन आर माइंड। ठीक है, ऐसा होता है ना, हम यहाँ जाते हैं तो हमें कहीं कहीं ऐसी जगह पे चले जाते हैं रिमोट एरिया में, जहाँ पे आपको मुश्किल से एक एक बस मिलेगी, वो भी आधे एक या दो घंटे में एक बार। ठीक है, तो ये सारे क्वेश्चन आते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है उस रीजन में, ऐसा क्यों हो रहा है, तो आपको वो सारे क्वेश्चन के आंसर कैसे मिलेंगे। टू आंसर दीज वी नीड टू सी द फिजिकल मैप ऑफ द रीजन टू अलॉन्ग विद द ट्रांसपोर्ट मैप। अब हम इसे इसका आंसर जानने के लिए हमें दो मैप दिए गए हैं, इफ यू नो दैट, इसके पीछे आपके दो मैप्स हैं, उसे हमें देखना होगा। पहला है आपका रीजन मैप, दूसरा है आपका ट्रांसपोर्ट मैप, मतलब एक ही जगह के दो मैप्स हैं दो अलग अलग नजरिए से। वेन वी रीड बोथ ऑफ द मैप साइमल्टेनियसली वी गेट द आंसर टू दो क्वेश्चन। ओके, जब हम दोनों को साथ में स्टडी करेंगे ना, तब हमें समझ में आएगा ऐसा क्यों है। तो लेट्स सी द मैप, इज इट, हाँ, तो ये रहा वो मैप। अब ये तो आपका आपका फिजिकल मैप है, सेकेंड इज योर ट्रांसपोर्ट रूट। तो आप देख सकते हो यहाँ पे क्या है, सातारा डिस्ट्रिक्ट का दिया हुआ है लैंडफॉर्म। ठीक है, वाटर बॉडीज लैंडफॉर्म, यहाँ पे अगर आपको दिख रहा होगा जो ब्राउन कलर है वो वेरी हाई, मतलब वहाँ पे बहुत माउंटेन्स है, बहुत हाई एरिया है वहाँ का। फिर ऑरेंज वाले पार्ट जो है वो थोड़े हाई है, देन यहाँ पे नीचे जितने भी येलोइश है वो थोड़ी इमीडिएट है, मॉडरेट है। ओके, जिसमें मॉडरेट है, देन ग्रीन वाले जो है एकदम लो हाइट के हैं। ठीक है, तो ये आपके हाइट्स ऑफ द रीजन दिए गए हैं। तो जितने भी ग्रीन वाले हैं वो प्लेन एरिया से कंसिडर कर लेते हैं हम। हाँ, तो ये सारी हाइट के हिसाब से वहाँ पे, और जितने भी ऐसे रिवर्स हैं, डॉटेड लाइन है तो डिस्ट्रिक्ट हेड क्वार्टर्स है, ट्रायंगल है तो पीक है, तो ये सारी चीजें। अब वहाँ पे देखो आप ट्रांसपोर्ट कैसे है वहाँ के, अगर आपको दिख रहा होगा तो एक लंबी सी लाइन है हमारी हाईवे, नेशनल हाईवे है, वो कौन सी एरिया में आती है, जहाँ पे हाई एरिया नहीं, ऑरेंज वाले ग्रीन प्लेन एरिया जो एकदम लो हाइट के है, वहाँ पे हमारा ट्रांसपोर्ट हाईवे आ रहा है। दिखा आपको ग्रीन पार्ट जो लो है, एकदम प्लेन एरिया है, वहाँ से ही हमारा हाईवे बना है। देन जो हमारी सिंगल लाइन है वो हमारे बाकी के रोड्स हैं, यहाँ वहाँ जितने भी है। और अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो आपको ये जो हाइट वाली एरियाज है वहाँ पे आपको रोड के जो रूट्स है ना वो भी कम मिलेंगे। देन रेलवे भी आपको बहुत ही कम मिल रहा है, रेलवे भी आपको कहाँ मिल रहा है, जो प्लेन एरिया और मॉडरेट एरिया है ना वहीं पर आपको रेलवे मिलेंगे। ठीक है, तो आप रीजन के हिसाब से सोचो, जहाँ पे फ्लैट एरिया है वहाँ पे आपको अच्छी सी ये रेलवे बना सकते हो, अच्छा रोडवे बना सकते हो। नाउ व्हेन वी स्टडी द मैप ऑफ फिजिकल स्ट्रक्चर मेन रोड्स एंड रेलवे ऑफ द सातारा डिस्ट्रिक्ट यू विल अंडरस्टैंड द फॉलोइंग इश्यूज। तो जब आप सातारा डिस्ट्रिक्ट का मेन रोड और उसका रेलवे का स्ट्रक्चर पढ़ोगे तो आपको ये चीजें समझेंगी क्या क्या है। फर्स्ट पॉइंट, द वेस्टर्न पार्ट ऑफ द सातारा डिस्ट्रिक्ट इज ऑक्यूपाइड बाय द सह्याद्रीज एंड इट इज ऑफ शूट एंड इट्स एलिवेशन इज हायर। ठीक है, जैसे कि कहा, जब हमारा जो ईस्टर्न पार्ट है, ईस्ट साइड का जो पार्ट है लेफ्ट साइड का वेस्टर्न पार्ट, तो वेस्टर्न पार्ट जो है वो सह्याद्री माउंटेन्स का है। अब माउंटेन्स एरिया है तो डेफिनेटली हाई एलिवेशन का होगा ना, हायर एलिवेशन यानी बहुत ही ऊंचा हाई हाइट का होगा, इसकी वजह से वहाँ की जो टोपोग्राफी वो अंडुलेटिंग होती है। टोपोग्राफी मतलब स्ट्रक्चर ऑफ द लैंड, और अंडुलेटिंग यानी उबड़ खाबड़, मतलब एक सीधी नहीं रहती है, एक ऐसे होंगी देन अप होंगी डाउन होंगी अप होंगी डाउन, तो वहाँ पे आपको रोडवेज और रेलवेज बनाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। और इसलिए इन दिस रीजन लाइज द एक्सटेंसिव शिव सागर रिजर्वेयर ऑफ द कोयना डैम का शिव सागर रिजर्वेयर यहाँ पे आपको मिलेगा। देन सेकेंड पॉइंट, सेंट्रल एंड द ईस्टर्न पार्ट ऑफ द डिस्ट्रिक्ट आर कंपेरेटिवली ऑफ लोअर एंड मीडियम एलिवेशन। जो सेंट्रल और ईस्टर्न पार्ट है हमारे जो सातारा डिस्ट्रिक्ट में हमने देखा, वो अगर कंपेयर करेंगे तो वो थोड़ा लोअर है और वहाँ का जो एलिवेशन है वो मीडियम है। ठीक है, अगर सह्याद्री माउंटेन से कंपेयर किया वेस्टर्न पार्ट से, तो सेंट्रल और ईस्टर्न थोड़ा कम ऊंचाई का है। कंसिडरिंग द फिजियोग्राफी ऑफ द सातारा डिस्ट्रिक्ट द ट्रांसपोर्ट नेटवर्क इज स्पार्स इन द वेस्ट। अगर हम कंपेयर करें तो जो नेटवर्क है वेस्ट में वो थोड़ा स्पार्स है। स्पार्स यानी क्या होता है, सादा। वेर इज इट्स डेंसिटी ऑन द ईस्टर्न साइड इज मीडियम, और ईस्टर्न साइड में क्या है, मीडियम टाइप का है। कंपेरेटिवली द सेंट्रल पार्ट ऑफ द डिस्ट्रिक्ट हैज अ डेंस
ट्रांसपोर्ट नेटवर्क, और जो सेंट्रल पार्ट है वहाँ पे तो डेंस ट्रांसपोर्ट नेटवर्क है. यू मे हैव नोटिस दैट द नेशनल हाईवे एंड अ रेलवे रूट पास थ्रू दिस पार्ट ऑफ द डिस्ट्रिक्ट. तो जहाँ पे थोड़ा डेंस है, डेंस ट्रांसपोर्ट नेटवर्क है, अगर आपने नोटिस किया होगा तो नेशनल हाईवे जो है वहाँ से, या रेलवे जो है, नेशनल हाईवे और रेलवे ये यहाँ से पास हो रहा है, अगर आपको दिखा होगा जिससे आप मैप रीड करोगे तो. ओके, देर आर मेनी रोड नेटवर्क कनेक्टिंग द हाईवे. हाईवे को कनेक्ट करते हुए आपको बहुत सारे रोड नेटवर्क दिखेंगे. यू विल रियलाइज दैट द फिजियोग्राफी, दैट इज हिल, वैलीज, रिवर्स, देन एक्सेट्रा ऑफ अ रीजन अफेक्ट्स ट्रांसपोर्ट रूट. तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो किसी भी रीजन का फिजियोग्राफी, हिल की वजह से, वैलीज की वजह से, रिवर्स की वजह से, वहाँ का जो ट्रांसपोर्ट रूट है उस पर अफेक्ट होगा. ठीक है, आपको इतना ध्यान में रखना है. नेक्स्ट कम्स योर, देयर इज अ कोरिलेशन बिटवीन ट्रांसपोर्ट रूट्स एंड द फिजियोग्राफी ऑफ अ रीजन. आपके जो ट्रांसपोर्ट रूट्स होते हैं और आपकी जो फिजियोग्राफी होती है, वहाँ पे एक कोरिलेशन होता है. फिजियोग्राफी और ट्रांसपोर्ट रूट के बीच में कोरिलेशन होता है. यू हैव टू रिमेम्बर दिस पॉइंट. ठीक है, बाय स्टडिंग द फिजियोग्राफी ऑफ अ रीजन वी अंडरस्टैंड इट्स एक्सेसिबिलिटी एंड रिमोटनेस. अगर आपने कहीं भी किसी भी रीजन का फिजियोग्राफी समझ लिया, वहाँ पे कौन सा लैंड कैसा है वो समझ लिया, तो आपको क्या होगी, आपको समझ में आ जाएगा कि यहाँ पे आप कैसे असेस कर सकते हो, या कैसे वहाँ का रिमोटनेस कैसा है वो आप देख सकते हो. ट्रांसपोर्ट रिमोटनेस यानी मूविंग. ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज कैन डेवलप वेल इन प्लेन्स. ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज आपको कहाँ पे अच्छी मिल सकती है, जो प्लेन एरियाज हैं. अगर आप हायर एलिवेशन पे जाओगे तो वहाँ पे आपको नहीं बना सकते कुछ. ठीक है, वहाँ पे ट्रांसपोर्ट रूट्स भी कम होंगे. इसे प्लेन एरिया में आप हर एक रूट बना सकते हो आराम से. वाइल एरियाज विथ हायर रिलीफ हैव लिमिट्स ऑन द डेवलपमेंट ऑफ ट्रांसपोर्ट रूट. एज आई सेड, हायर पे लिमिट होता है, हर जगह पे आप नहीं बना सकते. टनल्स वगैरह बना सकते हो, लेकिन फिर भी एक लिमिट तक. ओके, नाउ कम्स योर इम्पोर्टेंस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन. अब ट्रांसपोर्टेशन तो देख लिया, अब इसके इम्पोर्टेंस क्या क्या होंगे. नाउ एक्सटेंडिंग ट्रेड एंड नेटवर्क, इससे क्या होगा, अगर आपकी ट्रांसपोर्टेशन अच्छी है या इम्पोर्टेंट क्यों होता है ट्रांसपोर्टेशन, ताकि आपका ट्रेड और नेटवर्क बढ़े. आप अगर, आपके पास ट्रांसपोर्टेशन नहीं है, तो आप अगर कोई गुड्स बना रहे हो, समझो आप मैन्युफैक्चरर हो, कोई गुड बना रहे हो, लेकिन कंज्यूमर तक आप वो चीज पहुंचा ही नहीं पा रहे, देन देयर इज नो यूज ऑफ मेकिंग द गुड्स ना. सो यू हैव, मतलब ट्रांसपोर्ट एक ऐसा मोड है जिसकी वजह से आपकी गुड्स लोगों तक पहुंच रही है, तो मार्केट क्या होगी, आपका ट्रेड बढ़ रहा है. ओके, सो फर्स्ट पॉइंट इज एक्सटेंडिंग ट्रेड एंड नेटवर्क. देन कम्स रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन. अगर ट्रांसपोर्ट होगा तो चीजें बनेंगी तो मार्केट, इंडस्ट्रीज भी तो डेवलप होंगी, तो इंडस्ट्रियलाइजेशन में क्या होगा, रैपिडनेस आएगी. ओके, तेजी होगी. नाउ अवेलेबिलिटी ऑफ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज. अब इससे क्या होगी, अगर मार्केट में तेजी आ रही है या इंडस्ट्री में तेजी आ रही है, तो आपको एम्प्लॉयमेंट यानी रोजगार भी मिलेगा, इसकी अपॉर्चुनिटीज भी अवेलेबल होंगी. ट्रांसपोर्ट के लिए भी ड्राइवर्स चाहिए होंगे, फिर लोड अनलोड करने के लिए जो है वो लोग लगते हैं वो चाहिए होंगे. तो इससे क्या होता है, एक अपॉर्चुनिटी मिलती है एम्प्लॉयमेंट की. देन रीजनल कनेक्टिविटी, हर एक रीजन एक दूसरे से कनेक्ट होगा, फिर आपको इजीली ये रीजन से वो रीजन में जाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी. देन यूटिलिटी ऑफ द साइट, साइट की यूटिलिटी भी बढ़ेगी, वो साइट आपके व्यू में आने लगेगा. अगर वो रिमोट एरिया है तो आप वहाँ पे जाना ही नहीं पसंद करोगे, या आप वहाँ पे जा ही नहीं सकते ना, तो इसलिए साइट की यूटिलिटी भी बढ़ने लगेगी. देन ओवरकमिंग स्कार्सिटी, जो स्कार्सिटी जो डेफिसिट है, जो स्कार्सिटी यानी सूखापन है, आप वहाँ पे कोई जा ही नहीं सकता, वो उससे आप बाहर आ जाओगे. देन डिक्रीज रीजनल इम्बैलेंस, रीजन का जो इम्बैलेंस होता है, एक रीजन हाई एक रीजन लो, वो इम्बैलेंस जो है ना वो खत्म हो जाएगा अगर ट्रांसपोर्टेशन बढ़ा तो. टूरिज्म डेवलप होगा. ओके, टूरिज्म डेवलपमेंट बढ़ेगा, क्योंकि टूरिस्ट आते क्यों है, घूमने के लिए, और घूमने के कैसे, चल चल के वो ऐसे जा के उनके पैर नहीं दुखने लगेंगे, तो कहीं भी जाने के लिए दे नीड ट्रांसपोर्ट. सो ट्रांसपोर्टेशन होगा तो टूरिज्म बढ़ेगा तो हमारे नेशन का ही प्रॉफिट बढ़ेगा. ओके, सो यू हैव टू कंसिडर ऑल द पॉइंट्स इन ट्रांसपोर्टेशन. ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन हुआ तो क्या क्या फायदे होंगे, टूरिज्म बढ़ेगा, देन आपको जॉब अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, ट्रेड नेटवर्क एक्सटैंड होगा, देन यूटिलिटी ऑफ द साइट बढ़ेगी, फिर स्कार्सिटी से आप बाहर आओगे, अच्छे मॉडर्न वर्ल्ड में आ जाओगे. ठीक है, सो यू हैव टू थिंक ऑल दिस पॉइंट व्हाइल राइटिंग अ आंसर. ओके, नाउ गोइंग फॉरवर्ड,
Now we have discussed the point on transportation. So I'm stopping here. In the next video, I'll post the communication part. So how you liked my video or not, if it's worthy for you, so aap comment karke please batayega zarur. Thank you.